हेलो गाइस, राधे राधे। आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे बैठे में। आज ना मैं कुछ खांसी जुकाम के लिए नुस्खा बनाने जा रही हूँ। तो देखिएगा मैंने क्या क्या लिया है। 5 लौंग, 10 काली मिर्ची, एक अदरक का टुकड़ा, एक चुटकी हल्दी, एक चुटकी सेंधा नमक और आधा चम्मच अजवाइन। तो हमें क्या करना है, अजवाइन, काली मिर्ची और लौंग को पीस उसमें एक छोटे से बर्तन में क्या करना है, सेकना है। ऐसे बर्तन में हम इसे अच्छे से सेक लेंगे। हमारी लौंग और सब अच्छे से भुन जाएंगी। जैसे हम भूनते हैं वैसे ही भूनना है इन्हें। हमने अच्छे से भून के इन्हें क्या करना है, पीस लेना है। या आप खलबत्ता लो, उससे पीस लो, या सिल पे किसी से भी इन्हें अच्छे से इनका एक अच्छा सा चूर्ण बना लेना है पीस के। और हमें एक ऐसे करके अच्छे से कूट लेना है। और हमें इसे आधा चम्मच, और हमें क्या करना, अदरक का ऐसे रस निकाल लेना है बारीक कूट के। अदरक रस निकाल के अच्छे से ऐसे छन्नी की सहायता से इसका हम रस निकाल लेंगे कटोरी में। आप चाहें तो कपड़े से भी निकाल सकते हैं, मैंने छन्नी से निकाल लिया, निकल आता है आराम से। और आधा चम्मच हमें ये जो चूर्ण बनाया था ये डालना है हमें थोड़ा सा। और इसमें शहद मिलाना है हमें, शहद भी 1 चम्मच भर के डाल लेना है। और ये सब चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। और ये जो हमने हल्दी और सेंधा नमक रखा था ये भी हमें इसमें ऐड कर लेना है। और शहद के साथ अच्छे से ऐसे मिला के, खूब अच्छे से मिला के रख लेना है। जब भी हमारे घर में किसी को सर्दी खांसी जुकाम हो ना, तो उसे आधा चम्मच खिला दीजिएगा। और बच्चों को बिल्कुल थोड़ा सा चटा दीजिए उंगली से। ऐसे करके दिन में इसे 2 बार देना है। बच्चों के लिए इतना सा काफ़ी है, बस बच्चों को इतना सा ही देना है। और बड़ों के लिए चम्मच भर के ऐसे करके हमें देना है। तो आपके यहाँ किसी को भी जुकाम सर्दी खांसी हो तो उसमें ये नुस्खा ज़रूर बनाएं। तो आप लोगों को मेरा ये वीडियो कैसा लग रहा है कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अभी तक आप लोगों ने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और आप लोग भी ऐसा नुस्खा अपने घर में ज़रूर बना के रखें। और इसे यूज़ करने के बाद आप ढक के रख सकते हैं। जब भी आपको ऐसा लगे तो उसे मिला के आप खा लीजिए। उसे सूखा 1-2 दिन के लिए, ये गीला वाला तो चल जाएगा लेकिन सूखा वाला रख दीजिए, जब भी लगे तो खा लेना। ओके, बाय बाय।